دا پیشو را وخت کیدا السلام علیکم پیاری ویور, ٹھیک ہیں آپ سب؟ یہ بچی ہے ہمارے ڈرائیور کی, تو یہ چکن شاپ پہ ہم کھڑے ہیں, میں تو گاڑی میں ہوں, چکن لے رہے ہیں, تو یہ بیف ہے. وہ بیچارہ میرے پاس آیا کہ بہت اچھا گوشت پڑا ہے, آپ لے لے, پر میں نے کہا تو بیف نہیں کھاتے. آج ان کو جرمانہ لگے, چیکنگ والے آئے تھے تو مہنگا بیچ رہے تھے, سب کی جرمانہ لگا. دادی پیچھو والا ورکا, آواز کا ورکا والا, یہ بہت اچھا ہے, یہ بچی ہے بلیوں کے لیے ہم نے چڑیاں بھی لے لی. اب آگے جا کے دیکھتے ہیں نا, آج ہم نکلے رمضان میں, میں کیا ذرا سا کچھ دیکھتے ہیں, پوری لے آتے ہیں سودا. روا دوا زندگی, مہنگائی نے کمر توڑ دیا, پر کوئی نہ کوئی اپنے تھرو جتنا ان کی حیثیت ہے اپنا خریداری کر رہے, افطاری کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں بیچارے. روزے کی تو علیحدہ برکت ہے, اللہ تعالیٰ ان کا غیب سے ایک سبب بنا رہے. جی امرود 350, کیلا 350, خربوزہ 100, اور یہ 350 وہی کا نا گران وہی. سیب کس طرح؟ 450. یہ تربوز, تربوز یہ اور آلو صحیح ہے. ابھی افطاری کی تیاری شروع کر رہے ہیں, یہ سموسے پکوڑے رول اور پتہ نہیں کیا کیا بیچ رہے ہیں. یہ بھی کمائی میں لگے ہوئے ہیں, دوسرے کھانے میں, یہ بس سسٹم ہے جو چل رہا ہے, کماؤ اور کھاؤ اور بس. شکر اللہ کا ادا کرنا چاہیے تاکہ رزق میں برکت ہو جائے, جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تھوڑے میں بھی اللہ برکت ڈال دیتا ہے, ان کو مہنگائی پھر مہنگائی نہیں لگتی, اس لیے کہ ان برکت والا جو نام ہے نا وہ میرے اللہ کا ہے. پیار بھی بس یہ دیکھیں جس طرح پہلے رونق ہوا کرتی تھی اس طرح اب نہیں ہے. ظاہر ہے ہر کوئی پریشان ہے اور ہر کوئی جو ہے نا روزے بھی نہیں رکھ رہا, افطاری کی تیاری کرتے ہیں روزہ نہیں رکھتے. تو اللہ کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ روزے کی توفیق بھی ان کو عطا کرے. مجھے کوئی صفائی کر رہی ہے, بچے کیا کر رہے ہیں. پکوڑا, ٹماٹر والا پکوڑا, مرچ, یہ مرچ, یہ کھجوریں, دہی بلے, فروٹ چاٹ, اور یہ چٹنی, اور اس میں روح افزا, اور یہ گلاس, اور یہ ٹیبل, اور یہ ہم لوگ, اور ہم ابھی افطاری کرنے لگے. السلام علیکم پیاری ویورز, میری طرف سے افطاری مبارک ہو, اور یہ 19واں روزہ بہت بہت مبارک ہو آپ سب کو. میں نے کہا یہ بھی آپ کو شیئر کرا دوں آج کی افطاری, اور کھانا بعد میں لگے گا. کھانا ہمارا جب ہم افطاری کر لیں گے اس کے بعد ہم نماز پڑھیں گے, اس کے بعد ہم کھانا کھائیں گے. اس میں سے بھی جب بچہ تھا اسی ٹیبل پہ پڑا رہتا ہے عشاء کے بعد, تراویوں کے بعد, پھر جس کا جو دل کرتا ہے وہ کھاتے رہتے ہیں, جو بچ جاتا ہے پھر بعد میں کھایا جاتا ہے. پیاری ویورز جی ہماری افطاری ہے, اور اللہ سب کو نصیب کرے, اللہ کا شکر ادا کرے کہ جو اس نے نعمتیں دی ہیں
हम इस काबिल नहीं हैं, इसलिए अल्लाह ताला हमें और नेमतों से नवाजे। अलैकुम प्यारी व्यूअर, अभी खाने का टाइम आ गया। ये हमने आज कद्दू और मटन बनाया हुआ है, साथ ही हमने ये रोटियां मंगाई हैं तंदूर से। और अब नमाज भी हो गई है मगरिब की और रोज़ा भी हमने इफ्तार कर लिया। अब ये खाना खाएंगे, उसके बाद इशा हो जाएगी और इशा के साथ भी तरावियाँ हो जाएंगी और फिर उसके बाद जो भी रूटीन होगी अब शेयर कराऊंगी। आज देखें ना, बच्चों ने इतना इतना खाया, अब इतना इतना रह गया। हाँ जी प्यारी व्यूवर्स, हमारी इफ्तारी तो हो चुकी थी, उसके बाद फिर हमने थोड़ा सा आराम किया, इसलिए कि खाना खा के इफ्तारी करके तो फिर ज़्यादा देर बैठने नहीं होता। और फिर अभी इशा पढ़ी, तरावियाँ पढ़ी, अल्लाह के करम से अल्लाह ने तौफीक दी, अल्लाह कबूल और मंजूर करे, तो अभी मैं चाय पीने लगी हूँ। ये चाय है और ये मिट्टी का प्याला है मेरा, मैं मिट्टी के प्याले में चाय पीती हूँ। और जो गिलास है मेरा वो भी मैं आपको शेयर कराऊँगी, वो मैं उसमें पानी पीती हूँ। और ये उस शेप का है मेरा गिलास जो मुद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस बर्तन से पानी पिया उसको मुद कहते हैं। मुद और सौ, जिस प्याले से वो पानी डाल के गुसल फरमाया करते, उसमें हांडी भी बनाया करते। गलबन वो तांबे का है कि तांबे का ही है, वो भी मेरे पास है, वो कहीं स्टोर में पड़ा हुआ है, मैं आपको वो भी शेयर कराऊंगी। और वो गिलास भी मेरा, मैं उसी में पानी पीती हूँ और चाय मैं इसी में पीती हूँ, मिट्टी के प्याले में। और ये मैंने कहाँ से लिया, ये मैंने अहमदपुर शर्किया से लिया था, जब हमारा सवा अरब का दरूद शरीफ का चिला था और हम चिले में गए थे अहमदपुर शर्किया अबकरी हवेली में, और वहाँ ये बिक रहे थे और मैंने ये ख़रीदा और बहुत एहतियात से मैंने रखा। और ये मैं इसमें पीती हूँ चाय, दूध हो तो वो भी इसी में पी लेती हूँ। और इसके अलावा मुझे और किसी कप में या प्याली में चाय का मज़ा ही नहीं आता, वो टेस्ट इसका अपना एक टेस्ट है। तो प्यारी व्यूअर्स, मैंने कहा आज मैं आपको चाय शेयर करा लेती हूँ। गांव की चाय का तो मज़ा ही कुछ और है, लेकिन हमारी ये जो है शहर में जो दूध मिलता है, चाय पता नहीं खाली से कि मिलावट वाला है, कोई पता नहीं है, लेकिन ये कि हम लेके तो चाय बना के पी लेते हैं, क्या करें, मजबूरी है। हमारे मवेशी तो है ही नहीं ना, हमारे घरों में ये इंतज़ाम है कि हम कोई मवेशी या कोई गाय भैंस रखे तो घर का ही दूध हो, हालांकि अच्छा होता है, लेकिन जो दूध मिल रहा है शुक्र है, चाय बना के पी लेते हैं। लेकिन ये कि मिल्क पैक ऑल पर वगैरह इसी की चाय जो है ना मुझे सूट नहीं करती, फ्रेश मिल्क हो, चाहे मिलावट ही हो या जो भी है, लेकिन ना फ्रेश मिल्क का हो तो फिर पिया जा उसका चाय पी जाती है, वो दूध भी पिया जाता है। प्यारी व्यूअर्स, प्यारी प्यारी रात है, सोमवार की रात है और अल्लाह के करम की रात है कि इस रात नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा, दुनिया में तशरीफ़ लाए थे और रहमत बन के आए थे और रहमत पूरी दुनिया पे छाई हुई है। और क़यामत के दिन हर चीज़ फना हो जाएगी, अगर कोई चीज़ बचेगी तो अल्लाह की ज़ात को फना नहीं है, अल्लाह की रहमत को फना नहीं है। तो अल्लाह से हम यही दुआ करते हैं, अल्लाह इस रमज़ान के सदक़े ता क़यामत पूरी नस्लों को और सब को दुनिया में भी रहमतें अता फरमा और क़यामत के दिन भी अता फरमा और उसके बाद भी अता फरमा, उसकी बात की रहमत है तो बहुत ही
वसी है, अभी भी रहमत है वसी है, कोई अंदाज़ा नहीं है अल्लाह की रहमत का। ये बारिश का बरसना रहमत है। बे औलाद की औलाद का होना रहमत है। कोई फ़कीर तंग दस्त हो, अल्लाह उसको माल दौलत दे, वो रहमत है। बीमार को अल्लाह शिफा दे, रहमत है। परदेसियों को अपने देश में आना नसीब हो, रहमत है। प्यार मोहब्बत है, रहमत है। बिछड़े हुए जब मिलते हैं, रहमत है। इखलास रहमत है, इखलाक रहमत है। कामिल ईमान रहमत है। कलमे पे मौत रहमत है। नमाज की अदायगी रहमत है। रोज़े रखना रहमत है। दरूद शरीफ पढ़ना रहमत है। और अच्छा मशवरा रहमत है। और दिल की सफाई रहमत है। और सच बोलना रहमत है। और दूसरों के दुख दर्द को मिटाना रहमत है। दुख दर्द में शरीक होना रहमत है। प्यार मोहब्बत से बात करना रहमत है। और ज़िक्र करना रहमत है। सजदे करना रहमत है। अल्लाह के आगे फरियाद करना, दरख्वास्त देना, अल्लाह की मिन्नत करना रहमत है। उसके आगे रोना रहमत है। और सबसे बड़ी रहमत कि अल्लाह ताला अपना इश्क अता करते रहमत है। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क अता करते रहमत है। और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत की इत्तबा करना रहमत है। पूरी उम्मत के लिए दुआ करना रहमत है। पूरी इंसानियत के लिए दुआ करना रहमत है। हमसाइयों का ख्याल करना रहमत है। सबसे प्यार करना रहमत है। और नीयत की सफाई रहमत है। ये रहमत है, ये रहमत है। मैं क्या आपको गिनवाऊँ कि हर अच्छी चीज़ जो अल्लाह को राज़ी करती है वो रहमत ही रहमत है। तो मेरी दुआ है अल्लाह कुल नस्लों को, हम सब की कुल नस्लों को और कुल उम्मतियों को और कुल इंसानियत को अपनी रहमतों से नवाजे। कलमा पढ़ना रहमत है। मक्का मदीना जाना रहमत है। तवाफ़ करना रहमत है। हज करना रहमत है। मीना में जाना रहमत है। मुज़दलफ़ा में जाना रहमत है। और ज़ियारतों पे जाना रहमत है। ये रहमतें हैं, ये रहमतें हैं। कुरान की तिलावत रहमत है। पूरी पूरी रात अल्लाह की जिक्र में गुजारना रहमत है। बल्कि थोड़ी देर भी अल्लाह की याद में दिल से गुजारो रहमत है। आपस में प्यार मोहब्बत से बात करना रहमत है। तो अल्लाह ताला हमें इन रहमतों से महरूम ना कर दे, महरूम ना कर दे, महरूम ना कर दे। सब कहो आमीन आमीन आमीन। मेरी प्यारी व्यूअर्स, इधर ही मैं एंड करती हूँ। और मैंने आज आपके साथ ये बात शेयर की है, अपने दिन के सारे मामूलात जो है ना वो शेयर किया है। और जो भी हमारे दिन में हमने ख़रीदारी की है या कुछ घर में लुकाट तोड़े हैं, तोड़वाए हैं या जो भी है, और अफ्तारी जो हमने बनाई है अब साथ शेयर की है। फिर अभी ये मैं आपके साथ चाय जो मैं पी रही हूँ, और ये सामने लाइटें जो जल रही हैं, ये अल्लाह की रहमतें हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और पूरी वॉच करें। मुझे आप सबकी दुआओं की और सपोर्ट की ज़रूरत है। और मेरी सारी दुआएं आप सबके लिए है। मेरी तरफ़ से अल्लाह हाफिज़।